दोस्तों ये है मेरी पैरेट फिश और मैं इसको लाल तोता भी बोलता हूँ। मैंने नोटिस किया कि ये बहुत दिनों से खाना नहीं खा रही थी। मैंने देखा कि इसके मुंह में कुछ फंसा हुआ है और फिर मैंने इस सीजर की मदद से इसके मुंह से ये चीज निकालने की कोशिश की। मैंने अपने लाल तोते को निकाल के इस कारपेट पे रख दिया जिससे ये परेशान ना हो। और फिर मैंने नोटिस किया इसके मुंह में तो एक स्टोन फंसा हुआ है जो इस सीजर से नहीं निकलेगा। इसके लिए ये छोटी सी पेन ले ली, इससे ये स्टोन निकल सकता है। दोस्तों बहुत कोशिशों के बाद इसका स्टोन नहीं निकल रहा था। दोस्तों बहुत कोशिशों के बाद मैंने इसका स्टोन फाइनली निकाल ही लिया। जितना मैंने सोचा था ये उससे ज्यादा बड़ा स्टोन निकला। तो फिर स्टोन निकालने के बाद मैंने इसको एक्वेरियम में डाला। आप देख सकते हैं इसने खाना स्टार्ट कर दिया है। दोस्तों इस रेस्क्यू के लिए एक सब्सक्राइब और लाइक तो बनता ही है।